टाइगर आजा, लायन आजा, स्नेक आजा। ये देखो कंधे। अब चलो पहले एंजल को यहाँ से साइड कर लेते हैं, टकलू राजा के साइड में ये रख देते हैं। ओ वाह, चलो इसको यहाँ पे गिरा देते हैं इन लोगों को। गिर जा टाइगर, तू गिर गिर। टाइगर तो गिरने का नाम ही नहीं ले रहा है। टाइगर तू नहीं, ये मेरा लाइगर। चल अब हाथी तुझ पे करता है सब सवारी, तो अब करेगा डंपर की सवारी। ये ले। ओ वाह, चलो अब तू भी आ जा हाथी। ये ले, दो दो हाथी आ गए। अब तू भी आ जा गेंडा। ये देखो गेंडा। अब तू भी आ जा, तू भी आ जा। कौन रह गया, कौन रह गया? ओ घोड़ा आ जा। ये रहा घोड़ा। चलो अब इनको भी गिरा देते पहले, ओ जेसीबी से। ओ भालू, तू कहाँ चिपके बैठा है कालू? ये रहा हमारा भालू। चलो इसमें डंपर में भर देते हैं। और कौन रह गया? चलो इसको भी गिरा देते। ये देखो सारे गंदे जानवर यहीं पड़े। ओ अब चलो इसको देखो, ये छोटा भीम है, ये तो ढोलक बजाता है। ये देखो कितना बढ़िया छोटा भीम है। ओ अब चलो यहाँ मॉन्स्टर ट्रक को यहाँ से हटा देते हैं। हमारे टकलू राजा भी गिर गया, और टकलू राजा को इसमें बैठा देते हैं। ये देखो कितना खुश है टकलू राजा हमारा। ओ वाह, देखो बहुत बढ़िया। ये रहा हमारा एंजल, और ये रहा हमारा हेलीकॉप्टर। देखो है हेलीकॉप्टर के तो आंखें भी है बच्चों। वाह देखो कितना सुंदर हेलीकॉप्टर है। चलो इसको यहाँ रख देते। ये देखो ट्रैक्टर, ये देखो ट्रैक्टर, ये तो है ट्रैक्टर। ओ वाह, चल इनको पहले सीधा करके रख देते यहाँ। सीधा हो जा, तू भी सीधा हो जा, तू भी सीधा हो। अरे तू नहीं, तू इधर हो जा। ओ वैनम, तू भी सीधा हो जा। ओ स्पाइडरमैन, तू भी आ जा इनके साथ। देखो, और तू भी स्पाइडरमैन, तू भी आ जा इनके साथ। ये देखो कितने सारे सुपर हीरोज हैं यहाँ तो। ओ वाह, अरे ये कैप्टन अमेरिका तो रह ही गया। कैप्टन अमेरिका तुम भी आ जाओ, तुम इन सभी के मालिक हो, यानी कैप्टन हो तुम इन सभी के। ओ ये तो अभी तक बिली मार रहा है। ओ ये सामने वाले पहिया को ईचा कर दिया स्टैंड के चक्कर में। चलो इसको सीधा करके रख देते हैं। ओ वाह, चलो अब सभी से बच्चों, अब सभी से तुमको मिलाते हैं। ये हमारा है हाथी राजा। ओ वाह देखो कितना बड़े प्यारा हाथी राजा। ये हमारा है शिप, पानी में चलने वाला। ओ वाह, ये रहा हमारा गन। ये देखो गन चला के देखो। ये देखो कितना बढ़िया गन है ये तो। ओ वाह, ये रहा हमारा ट्रैक्टर, कितना प्यारा ट्रैक्टर है। ये रहा दूसरा बड़ा वाला ट्रैक्टर, और ये रहा छोटा वाला ट्रैक्टर, और ये रहा हमारा रेसिंग करने वाली कोई, ये हर बार ही जीतती है। ओ कितना प्यारा लग रहा है ये तो। और ये हमारा पाजी और हमारा पैरेट, देखो दोनों ही पेड़ में बैठे हुए हैं। ओ वाह, चलो अब मिलाते हैं तुमको। ये रहा हमारा मॉन्स्टर ट्रक, ये रहा हमारा टकलू। ये देखो इसका टकलू, देखो कितना प्यारा टकलू है इसका। ओ वाह, ये रहा एंजल। ये रहा हमारा जीप, देखो कितना प्यारा जीप है। ये तो येलो कलर की जीप है। ओ वाह, ये रहा हमारा जेसीबी। ये देखो कितना बड़ा जेसीबी है। इससे हम सारे मिट्टी को खुदाई करते हैं और भर भर के हर जगह ले जाते हैं। ओ वाह, ये रहा हमारा एलिफेंट। ओ वाह, चलो एलिफेंट को चला के दिखाते हैं। एलिफेंट बोलता भी है। ओ ये देखो कितना प्यारा लग रहा है एलिफेंट। ओ वाह, ये देखो कितना प्यारा है। चलो इसको यहाँ रख देते हैं। और एलिफेंट के बच्चे भी देखोगे। चलो दिखाते हैं एलिफेंट के बच्चे। ये रहा एलिफेंट के सबसे छोटा वाला बच्चा जो स्कूटर में है। ओ वाह, इनके पापा ने इनको स्कूटर लेके दिया। कितना प्यारा स्कूटर है। ओ वाह, और चलो दिखाते हैं। ये रहा दूसरा वाला, इसको भी स्कूटर दे दिया। देखो कितना प्यारा लग रहा है ये भी। ओ वाह, ये देखो
ये तो है पिंक कलर का और हाथी राजा है हमारा रेड कलर का। कितना प्यारा लग रहा है। वाह, ये रहा हमारा ट्रेन। ये देखो कितना प्यारा लग रहा है। ये रहा हमारा छोटू भीम, छोटा भीम, छोटा भीम। ओ वाह। तो बच्चों मजा आया कि नहीं वीडियो में? तो बच्चों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय टाटा।